अस्सलाम वालेकुम, कैसे हैं आप सब। अल्हम्दुलिल्लाह मैं भी बिल्कुल ठीक। तो आज मैं आपको ये मीठी सेवइयाँ बनानी बताऊंगी, क्योंकि ये मेरी अम्मी की रेसिपी है। मेरी अम्मी मुझे बताएंगी और मैं साथ साथ सेवइयाँ बनाऊंगी। ये मेरी अम्मी सेवइयों को छोटा छोटा कर रही हैं और ये हमने सेवइयों को छोटा छोटा कर लिया। कितना भी कुकिंग ऑयल डालना है, ये देखें थोड़ा सा बस सबसे में डाल। ठीक है। अब इसमें इलायची भी डालनी है थोड़ी। हाँ, इलायची भी डालनी है। ये अम्मी से पूछ के मैंने कुकिंग ऑयल डाल दिया। अम्मी ने बताया कि कुकिंग ऑयल थोड़ा सा ही डालना है, क्योंकि सेवइयाँ ऑयल ज़्यादा नहीं उठाती। तो ये अब मैंने इसके अंदर सेवइयाँ डाल दी हैं। अब मैं इसको अच्छे से भून लूँगी। अब सेवइयों को डाल के आप ऑयल में इस तरीके से हिलाएं और इसको भून लें। अच्छे तरीके से आपने भूनना है। जब सेवइयाँ भून जाएं तो आपने इसके अंदर तकरीबन 1.5 गिलास पानी का डाल देना है। ये आधा किलो मेरी सेवइयाँ हैं, आधा किलो में तकरीबन अम्मी ने 1.5 गिलास पानी का डाल दिया। ये मैंने पानी डाल दिया। इसके अंदर पानी डाल के आप इसको अच्छे तरीके से हिला लें। और फिर ये मैंने 1 कप चीनी का डाल दिया। आधा किलो के करीब मेरी ये सेवइयाँ हैं, तो इसके अंदर 1 कप चीनी और 1.5 गिलास पानी का डाल के फिर हम मिक्स करके अच्छे तरीके से इसको पकने के लिए रख देंगे दरमियानी सी आंच पे। जब ये इस तरीके से सेवइयाँ हमारी पक जाएंगी, ज़रा पानी खुश्क हो जाएगा, तो इसको हम फिर दम लगा देंगे, जैसे चावलों को दम लगाते हैं तवा रख के। और छोटी सी आग पे हम इसको दम लगा देंगे। इसको 10-15 मिनट के लिए मैं दम पे रख दूँगी और 10-15 मिनट के बाद हम लोग देखेंगे तो ये हमारी सेवइयाँ बिल्कुल तैयार हैं। जिस तरीके से चावलों को दम लगाते हैं, इस तरीके से हमने इसको दम पे तैयार करना है। तो ये बिल्कुल तैयार सेवइयाँ हो गई हैं। और इधर हम साथ में चाय मैं बना रही हूँ और साथ साथ चाय पीऊँगी, साथ साथ सेवइयाँ खाऊँगी। ये हमारी खिली खिली सेवइयाँ तैयार हैं, बिल्कुल भी नहीं जुड़ी हुई हैं और बहुत ज़बरदस्त ये सेवइयाँ तैयार हुई हैं। आप भी ट्राई करें, बनाएं। उम्मीद करती हूँ मेरी रेसिपी आपको पसंद आएगी। खुश रहें, आबाद रहें। अल्लाह हाफ़िज़।